रोज रात को जोश जोश में मुझे सुबह 4 बजे का सेट कर देता है और सुबह खुद घोड़े बेचकर सोता है। मैं अलार्म हूँ भाई, तुम्हारी गलतियों का पंचिंग बैग नहीं। क्या आप स्लीप इनर्शिया का विज्ञान जानते हैं? जब आप मुझे बार बार स्नूज करते हैं तो आपका दिमाग नींद चक्र के बीच में अटक जाता है। हर दिन स्नूज कर देते हो। तुम्हें क्या लगता है हर 5 मिनट में मुझे पीटने में मजा आता है क्या? अब तो घर वालों को भी मेरी आवाज से ब्लड प्रेशर हो रहा है। कल अगर मैंने आवाज नहीं निकाली ना तो सीधे 10 बजे आंख खुलेगी। फिर कॉलेज के प्रोजेक्ट और बॉस के सामने बहाने बनाते रहना। सुबह 5-5 बार अलार्म कौन स्नूज करता है? सच बताओ। बहुत हो गया। हाँ।